इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, बॉन्डिंग थ्योरीज इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स. ओके, सो वी हैव फोर थ्योरीज इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, आउट ऑफ विच यू हैव टू स्टडी ओनली टू. फर्स्ट इज वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, सेकेंड इज क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, थर्ड इज लिगेंड फील्ड थ्योरी, एंड द फोर्थ वन इज मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी. This is also known as VBT. This is CFT. This is known as LFT. And this is MOT. Yeah, don't have to study ligand field theory and molecular orbital theory, but we have to study valence bond theory and the crystal field theory. Okay. So you write the topic's name, valence bond theory. First thing that you need to understand about valence bond theory, that it is based upon the hybridization, and from the hybridization it gets the geometry. Okay, and hybridization is based upon the coordination number. So please write coordination number. I hope you guys remember what is coordination number from the first class. Okay, in the first class I explained coordination number is the number of coordinate bond that a metal has in a complex. Okay, so metal will have coordinate bond with ligands, and the number of coordinate bond it has, that is equal to the coordination number. You have coordination number. This coordination number will correspond to one hybridization, and this hybridization will correspond to a shape or geometry. Okay, geometry and shape, they are same things here. Okay, geometry or shape. So if the coordination number of 4 is present, then it will be sp3. Now if sp3 it is there, then the geometry or shape will be tetrahedral. Now, if the coordination number is 4, it can also be dsp2. And the geometry or shape, in this case, it is going to be square planar. Square planar. You can have 5. Now, for 5, you can have sp3d. Or you can have dsp3. Now, this is very rare case. You will not get much case of 5 coordination number. But this is going to be trigonal bipyramidal. With trigonal bipyramidal. If you have 6, then 6 can have sp3d2, or it can have d2sp3, and both of these will have the shape or geometry of octahedral. Shape or geometry of octahedral. Okay, now before we go into the details of valence bond theory, I just want you to revise the first series of the D block, that is the 3D series. Okay. In 3D series, we have Sakti Vikraman Fekon equation. What do we have? Sak Zan yahan pe aa jayega, hai na? And MN ko beech mein rakhe. 25 idhar, MN ko yahan rakhte. Sakti विक्रमण फेको निकुजन, ठीक है? ये क्या है? शक्ति विक्रमण फेको निकुजन. शक्ति विक्रमण फेको निकुजन. प्लीज रिमेंबर द 3D सीरीज लाइक दिस. शक्ति विक्रमण फेको निकुजन. स्कैंडिनियम, टाइटेनियम, एंडियम, क्रोमियम, मैग्नीज, आयरन, कोबाल्ट, निकल, कॉपर, जिंक. ठीक है, रिमेंबर द सीरीज लाइक दिस. नाउ विद द सीरीज यू ऑल्सो हैव टू रिमेंबर द एटॉमिक नंबर. सो स्कैंडिनियम इज 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, and 30. Okay, and 30.
ओके नाउ ऑल्सो द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन, ये याद रहनी चाहिए चीजें आपको. ओके यू हैव टू रिमेंबर दिस. सो ऑल ऑफ देम विल हैव एन एस एंड एन माइनस वन टी. दैट मीन्स यू विल हैव फोर एस हियर. आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन की बात करें, दिस विल बी फोर एस टू थ्री डी वन. ठीक है, फोर एस टू थ्री डी वन. नाउ यू विल हैव, देखिए एस टू डी वन 21 है ना, और यहाँ पे आपके पास टाइटेनियम में क्या होगा, यू विल हैव एस टू डी टू, वैनेडियम में एस टू डी थ्री. बट इन क्रोमियम यू शुड रिमेंबर दिस क्रोमियम इज 24 एंड 24 क्रोमियम यू आर गोइंग टू हैव अ एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन विच विल बी एस वन एंड डी फाइव. बाकी में सब फिर से स्टार्ट हो जाइए आप, एस टू डी फाइव, एस टू डी सिक्स, एस टू डी सेवन, एस टू डी एट. बट अगेन कॉपर में आप लोग ध्यान रखिएगा 29 में, दैट दिस इज गोइंग टू बी वॉट एस वन डी टेन एंड दिस विल बी एस टू डी टेन. ठीक है, चलिए प्लीज राइट दिस डाउन. Those who are late, please take a screenshot of the above part. We have just started with bonding theories in coordination compounds. In that, we have started a valence bond theory. Done everyone, yes or no, please tell me. Let me know if you're done. Okay, okay. Okay, Samia. Done, sir. Done? Okay. So, right, next. Now, one more important aspect of valence bond theory. First of all, ye toh aapke paas kya hai? The hybridization and the geometry. You should always relate the hybridization with their geometry. And then the next part is, please think, the central metal atom should have empty orbitals equal to the number of coordination number. ठीक है, तो coordination number अगर 6 है, so how many empty orbitals should be present for the central metal atom? There should be 6 empty. 4 hai, to 4 empty orbitals. Okay, so please remember this. Coordination number jitna hai, utna hi empty orbitals chahiye hi chahiye. Then only the ligands will donate the pair of electrons on the empty orbitals of the d block elements. Theek hai? Of the d block metals. Metal ke empty orbital mein ligand electron dega and that will form the coordinate bond. Okay, right, next. लिगेंड्स डोनेट नहीं करते, लिगेंड्स डोनेट का मतलब क्या हो जाता है ना, डोनेट के बाद अपना शेयर नहीं करते है ना, तो डोनेट से अच्छा वर्ड क्या होगा, लिगेंड
गिव कर देते हैं, गिव्स पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन pair of electron to the empty orbitals of central metal atom forming coordinate bond. Forming coordinate bond. Now, right next. It is generally possible to predict the hybridization. It is generally possible to predict the hybridization using valence bond theory only if we know the magnetic character of complex. Magnetic character kya ho sakta hai? It will be either diamagnetic or paramagnetic. Please write here. Diamagnetic complex no unpaired electron then you have another which is known as paramagnetic complex. Which will have at least one unpaired electron. Okay, at least one unpaired electron. But again, हम यही बात बताना आपको चाह रहे हैं कि it is generally speaking, ठीक है? Generally आपके बारे में आपको इस बारे में पता चल जाएगा. उसके बाद दूसरा जो आपके पास कंसेप्ट है जो आपको इस्तेमाल किया जा सकता है देयर इज वन कंसेप्ट व्हिच इज नोन एज हाई स्पिन एंड लो स्पिन कॉम्प्लेक्स. एक होता है हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स. इन हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स यू विल हैव लार्ज नंबर ऑफ unpaired electrons and it is formed when no pairing takes place. Pairing kya hai batayenge aap. Then another is known as low spin complex. This will have less number of अनपेयर इलेक्ट्रॉन. लेस में आपके जीरो भी हो सकता है, ठीक है. इट इज फॉर्म्ड व्हेन पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन टेक्स प्लेस. ठीक है, इतना लिखिए एंड देन वी विल एक्सप्लेन दिस फ्रॉम एन एग्जांपल ऑफ फ्रॉम टू एग्जांपल. एक डायमैग्नेटिक और एक पैरामैग्नेटिक लेंगे. प्लीज राइट. We have cobalt NH3 whole 6. This has 3 positive charge. And this is diamagnetic. Okay.
डायमैग्नेटिक है तो ऑब्वियसली इट विल बी व्हाट, लो स्पिन, बिकॉज देयर विल बी नो अनपेड, नो अनपेड मतलब जीरो अनपेड, तो लो स्पिन हो जाएगा. ओके, लो स्पिन. एंड देन यू हैव कोबाल्ट एफ सिक्स, कोबाल्ट एफ सिक्स थ्री नेगेटिव, दिस इज पैरामैग्नेटिक. इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, दिस विल बी हाई स्पिन. ठीक है, पैरामैग्नेटिक एंड इट इज व्हाट, हाई स्पिन. अच्छा, ऐसा जरूरी नहीं है ना कि आपके पास पैरामैग्नेटिक है तो हाई स्पिन ही होगा. अगर मान लीजिए यू हैव ओनली वन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देन इट विल बी लो स्पिन ओनली. ओके, बट दिस आई एम सीइंग दैट हम आपको इन्फॉर्मेशन क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, यही दिस इज द ओनली लिमिटेशन ऑफ वैलेंस बॉन्ड थ्योरी. ये आपको इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा व्हेदर इट इज लो स्पिन और हाई स्पिन. ठीक है, या डायमैग्नेटिक या पैरामैग्नेटिक, यू हैव टू गिव दिस टाइप ऑफ इन्फॉर्मेशन, तभी आपको पता चलेगा कि व्हाट इज द हाइब्रिडाइजेशन एंड व्हाट इज नॉट द हाइब्रिडाइजेशन. ठीक है, राइट. नेक्स्ट, पहला एग्जांपल हम लेते हैं. नंबर वन, CONH3 whole 6 3 plus. First thing that you need to do here is number one, calculate the oxidation state of central metal atom. So X plus 6 into 0 is equal to 3. Clear? Yes or no? Please tell me, guys. Jaldi bataiye. X for cobalt NH3, you have 6 NH3 and each NH3 will have 0 charge because it is neutral, which will be equal to plus 3 because this complete complex has a plus 3 charge. Iske upar kya charge hai? Plus 3. So X will be equal to what? X will be equal to plus 3. Now, the B part is the electronic configuration. Electronic configuration kiska? Cobalt ka? Nahi. Cobalt 3 plus. तो आपको कोबाल्ट 3 प्लस का नहीं लिखना आएगा, तो सबसे पहले आप क्या लिखिए, कोबाल्ट का लिखिए. कोबाल्ट विल बी व्हाट, आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन विल बी 4s2 3d. बताइए कोबाल्ट का क्या होगा, 4s2 3d लिखाया है हमने अभी. प्लीज टेल मी गाइस, रेहान, रजान, सामिया, सारा, वाफिया, 3d7 है ना. अच्छा, यहाँ पे ना यू विल हैव आर्गन. If you guys know how to write the electronic configuration according to the noble gas configuration, तो यहाँ पे argon 4s2 3d7, या फिर आप सिर्फ 4s2 3d7 लिखेगा तब भी आपको marks मिल जाएंगे. ठीक है, I'm just telling you कि आपको क्या क्या लिखना है. अब बताइए cobalt 3 plus, this will be what, क्या होगा बताइए, 4s में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, 3d में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, tell me guys, tell me how many electrons in 4s and how many electrons in 3d? Zero and six. अब किसी लोग को लग रहा होगा ना कि 4s2 3d4 होगा, तीन इलेक्ट्रॉन d से निकालेंगे. Then please listen. Fourth shell is the outermost shell. Fourth shell से इलेक्ट्रॉन पहले निकलेगा, उसके बाद third shell से निकलेगा. Okay, so we have what, 4s0 and 3d6. We have what, 4s0 and 3d6. B आपने क्या पता लगा लिया, आपने पता लगा लिया कि यहाँ पे we'll have this configuration. C, pairing or no pairing. क्या मतलब है ये सवाल आप पूछेगा अपने आप से, पेयरिंग और नो पेयरिंग. नाउ टेल मी, दिस इज लो स्पिन, सो इन लो स्पिन टेल मी विल देयर बी पेयरिंग और नो पेयरिंग. पेयरिंग हो रही है इलेक्ट्रॉन की या नहीं हो रही है लो स्पिन में, बताइए. टेल मी फॉर लो स्पिन पेयरिंग हो रही है या नहीं हो रही है. हो रही है, हो रही है, पेयरिंग इज टेकिंग प्लेस, राइट. अच्छा, ये इंफॉर्मेशन अभी तो हम आपको दे रहे हैं. क्रिस्टल फील्ड थ्योरी जब पढ़ लीजिएगा आप, देन यू विल लुक एट द लिगेंड एंड देन यू विल राइट हियर. ऐसे लिखेगा, सिंस एज NH3 इज स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड पेयरिंग अकर्स. ठीक है, बस यही लाइन लिखना आपको, एज NH3 आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है जहां पे पेयरिंग होती है. ओके, यू विल राइट दिस एंड देन यू विल शो वन टू थ्री फोर एंड फाइव, दिस इज योर 3d6, दिस इज योर 4s. ये क्या आपके पास 3d, दिस इज 4s. 3d में कितने इलेक्ट्रॉन भरने हैं, 6. कैसे भरने हैं, पेयर करके 1 2 3 4 5 6. ठीक है, अब ये बताइए आप यहाँ पे, नेक्स्ट थिंग इज कोऑर्डिनेशन नंबर. कोऑर्डिनेशन नंबर का क्या बताइए जरा, व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर, what is the coordination number guys, CONH3 whole 6, what is the coordination number, jaldi bata dijiye.
इतना टाइम लगाइएगा कोऑर्डिनेशन नंबर में. फर्स्ट क्लास देखिए, प्लीज फ्लिप सम पेजेस. आई होप जिन लोगों ने क्लास नहीं अटेंड किया था दे सॉ द लेक्चर रिकॉर्डिंग. जी कोऑर्डिनेशन नंबर CONSP whole 6, किसी का नहीं आएगा जवाब. ओ माय गॉड, कोऑर्डिनेशन नंबर गाइस, कोऑर्डिनेशन नंबर, प्लीज फ्लिप सम पेजेस. फर्स्ट क्लास लास्ट टॉपिक, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का फर्स्ट क्लास एंड लास्ट टॉपिक ऑफ द फर्स्ट क्लास. सेंड द आंसर ऑन चैट एट लीस्ट. वाफिया, सारा पार्कर, सामिया, रजान, रिहान, किसी ने भेजा. यस ओके वाफिया, वेरी गुड, करेक्ट. सारा पार्कर, सामिया, एकदम रिवाइज नहीं कर रहे हैं आप लोग कुछ भी. रजान, रिहान, कोऑर्डिनेशन नंबर बताइए. नोट्स कंप्लीट है रजान आपका? रजान आपका नोट्स कंप्लीट है? कंप्लीट है. आप फर्स्ट क्लास में जाइए कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के, उसके लास्ट टॉपिक में जाइए, है ना. लास्ट क्लास जो हमने लिया था ना उससे एक पेज पहले पलटिए, वहां पे देखिए कोऑर्डिनेशन नंबर हमने कराया है या नहीं कराया है, फिर देख के फिर आंसर बताइए. सारा यू ऑल्सो डिड ना फर्स्ट क्लास. जी कोऑर्डिनेशन नंबर, ठीक है, सवाल भी कराया हुआ है. वेरी बैड. क्या रजान मिला नहीं आपको? रजान जोर से बोली, आवाज धीमी क्यों हो जाती, जोर से बोली. जी मिला नहीं मिला, आवाज समझ नहीं आ रहा क्या बोल रहे हैं, किसी को समझ में आ रहा है? वाफिया, can you understand what Razan is saying? I found it in the notes. Abhi kyun nahi sun raha, Razan please. Kya keh rahi hain? Sir, I found it in the notes. Haan to answer bataiye fir. Kya hoga? Bhul gaye. Haan Razan, forgot what it's. Haan? Oh my God. What about others? Samia, tell me. Samia तो पता नहीं थी या नहीं थी. सारा, सारा पार्कर, tell me. Where you present? One. आप थी या नहीं थी? Have you done coordinate yes. number? You were there. हाँ. आपने notes में देखा? हाँ. Example देखा? Yes. Example देखा आपने? कैसे बनाया? किसी सवाल को बताइए जरा. कैसे बनाते हैं? Coordination number is equal to? लास्ट लेक्चर नहीं है सामिया, दिस इज फर्स्ट लेक्चर. जी रिहान आप बता रहे थे कुछ, बताइए रिहान. यस रिहान, ये रिहान को नोट्स में नहीं मिला, तो नोट्स आप कंप्लीट कीजिए रिहान फिर, है ना. आपको अगर नोट्स में नहीं मिल रहा है तो आप नोट्स कंप्लीट कीजिए. चलिए सारा यू टेल मी, यहाँ पे व्हाट लिगेंड डू वी हैव हियर, टेल मी व्हाट लिगेंड डू वी हैव हियर. CONH3 पूरा ही लिगेंड है. पूरा लिगेंड है, रिवाइज नहीं करना है. सेंट्रल मेटल एटम कौन सा है? व्हाट इज द सेंट्रल मेटल? कीप योर माइक ऑन सारा पार्क. व्हाट इज सीओ? कोबाल्ट. सीओ का, हाँ कोबाल्ट, ठीक है. NH3 है आपके पास, कितना NH3 है टेल मी? NH3 क्या है? मोनोडेंटेट है, बाइडेंटेट है या पॉलीडेंटेट है? ये भी किया हुआ है, फर्स्ट क्लास के नोट्स में देखिए मिल जाएगा आपको. मोनोडेंटेट, बाइडेंटेट या पॉलीडेंटेट क्या है ये? NH3 अमोनिया.
मोनोडेंटेट, बाइडेंटेट और पॉलीडेंटेट। लेकिन सबसे ज्यादा लिगेंड आपके पास मोनोडेंटेट में होंगे, तो सबसे पहले मोनोडेंटेट चेक कीजिए, उसके बाद पॉलीडेंटेट, उसके बाद बाइड, उसके बाद बाइडेंटेट, एंड देन यू चेक द पॉलीडेंटेट लिगेंड। जी और लोग, बाकी लोग चैट में आंसर दे सकते हैं, टेल मी वेदर इट इज मोनोडेंटेट, बाइडेंटेट और पॉलीडेंटेट अमोनिया। ओ माय गॉड, इतना टाइम लगेगा, कुछ नहीं, रिवाइज करना ही नहीं है, है ना। देखिए दो क्लास पहले की चीजें मिल नहीं रही हैं आप लोगों को। रजान वेरी गुड, मोनोडेंटेट है, ठीक है। तो मोनो मतलब वन, सिक्स इंटू वन, कोऑर्डिनेशन नंबर इज इक्वल टू सिक्स। गॉट इट गाइज, यस ऑर नो प्लीज टेल मी। अरे आया कि नहीं आया? यस सर। सारा व्हाट अबाउट यू? यस सर। सारा मोनोडेंटेट नाम सुना है ना आपने कि नहीं सुना है? सारा यस सुना है ना, ठीक है। सिक्स, नाउ टेल मी वी नीड डैश एम्प्टी ऑर्बिटल्स। इन सेंट्रल मेटल एटम, बताइए कितने मिलना चाहिए हमको यहाँ पे। वी नीड हाउ मेनी ऑर्बिटल्स, टेल मी हाउ मेनी एम्प्टी ऑर्बिटल्स, हाउ मेनी एम्प्टी ऑर्बिटल्स। ओ हो, अभी लिखाया है, सी द लास्ट पॉइंट। Read this point here. पढ़िए इसको, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। The central metal atom should have empty orbitals equal to the number of coordination number. अभी लिखा है ना? पता नहीं, सिर्फ आप लोग ड्रॉइंग बनाते हैं लगता है ना, समझते ही नहीं है क्या? At least जो इंग्लिश में लिखा हुआ है साफ साफ उसको तो समझिए, बताइए। We need how many empty orbitals in central metal atom? We need how many? How many? वेरी गुड, वी नीड सिक्स एम्प्टी ऑर्बिटल्स। हाउ मेनी एम्प्टी ऑर्बिटल्स डू आई हैव नाउ, टेल मी। अभी यहाँ पे देखिए आप, कितने एम्प्टी ऑर्बिटल्स है, टेल मी। थ्री। बाकी तीन कहाँ से आएगा? बाकी तीन आपके पास देखिए, इफ यू हैव फोर एस, प्लीज रिमेम्बर दिस, इफ यू हैव फोर्थ शेल, फर्स्ट शेल में आपके पास होता है सिर्फ एस सब शेल, सेकेंड शेल हैज एस एंड पी, थर्ड शेल हैज एस पी एंड डी, फोर्थ शेल हैज एस P, D and also S, ठीक है। As you have entered the fourth shell, you have all the S, 4S है आपके पास, 4P भी है, 4D भी है, ठीक है। So we have one, two, three, four, five, six, ठीक है, and then the 4S। अब उसके बाद कौन सा आएगा? 4s के बाद आएगा 4p, 4p है, हाँ है, it is empty but it is there, why? Because we are in the fourth shell, fourth shell में अगर आप आ गए हैं, तो fourth shell में आपके पास क्या रहेगा? fourth shell में आपके पास 4p भी रहेगा, so we will get the remaining three from 4p, and आप लोग यहाँ पे ऐसे कीजिएगा, और यहाँ पे लिखिएगा d2, है ना, पहले क्या रहे? d के दो orbital, उसके बाद s का एक orbital और p का तीन orbital। Now since here the D is of third shell or outermost shell कौन सा है आपके पास? 4, and hence it is known as inner orbital complex. Inner orbital complex, क्या बोलते हैं इसको? Inner orbital complex, because the D subshell used is of inner shell, है ना, वो third shell का है, और outermost shell कौन सा है? 4, तो इसको क्या बोलेंगे? Inner orbital complex. तो हमको क्या है मिला यहाँ पे? Hybridization is d2sp3. और यहां पे आपके पास शेप क्या हो जाएगा? शेप विल बी ऑक्टाहेड्रल, ठीक है, शेप विल बी ऑक्टाहेड्रल। प्लीज छापिए इसको। अगला वाला सारा हम सवाल पूछेंगे आप ही लोग से, ठीक है, प्लीज इसको ध्यान से देख लीजिए। ए में निकालते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट, बी में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, सी में पूछते हैं पेयरिंग या नो पेयरिंग, एंड देन डी में देखते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। कोऑर्डिनेशन नंबर से पता चलता है हाउ मेनी एम्प्टी ऑर्बिटल्स वी नीड। प्लीज राइट दिस डाउन। सब भूल भाल के रखे, कुछ रिवाइज करके ही नहीं रखा आप लोगों ने, ऐसा लग रहा है।
ऑक्सीडेशन नंबर अभी पूछते, ऑक्सीडेशन नंबर नहीं निकाल नहीं पाते आप लोग, देखते ना इसका निकालिए आप लोग अगले वाले का, CO F6 होल 6 3 नेगेटिव, ठीक है ऑक्सीडेशन नंबर आप ही लोग निकालिए, देखते हैं अगर जो भूला हुआ ना, इतना डॉटिंग है आप लोगों को, हम ना इतना डॉटिंग है, बिल्कुल साफ साफ एक एक चीज लिखिएगा, चार पार्ट्स हैं यहाँ पे, ऑक्सीडेशन स्टेट, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, पेयरिंग और नो पेयरिंग, डी में कोऑर्डिनेशन नंबर, एंड देन यू विल गेट दी हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है प्लीज रिमेंबर दीज फोर थिंग्स यू हैव टू, एन ऑर्डर में, सबसे पहले ऑक्सीडेशन स्टेट, देन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, देन पेयरिंग और नो पेयरिंग, देन कोऑर्डिनेशन नंबर, एंड देन यू विल गेट दी हाइब्रिडाइजेशन एंड दी शेप। ऑल डन, लिख लिया सबने? अरे लिख के हाँ ना कुछ बता दिया कीजिए भाई आप लोग। CO F6 3 नेगेटिव, चलिए बताइए ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ सेंट्रल मेटल एटम कितना होगा।
बाकी लोग बताइए ऑक्सीडेशन स्टेट कितना होगा। हाँ रेहान आपका सही है। ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ सेंट्रल मेटल एटम ठीक है। रिहान आप फिर आगे क्या कर लीजिए बी का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कीजिए। अच्छा ऑक्सीडेशन स्टेट पूछ रहे रजान, देख के तो कीजिए कम से कम क्या कर रही है नहीं कर रही है। कुछ नहीं पता आप लोगों को, लास्ट क्लास में इतना ऑक्सीडेशन स्टेट निकलवाया है आप लोगों से, है ना। वी हैव डन सो मेनी नेमिंग, सब में ऑक्सीडेशन स्टेट है, ऑक्सीडेशन स्टेट भूल गए हैं। बहुत सही बहुत सही बहुत सही, मत रिवाइज कीजिए कुछ ऐसे ही रहेगा। फिर से कीजिए रजान, गलत है। आई एम नॉट आस्किंग दी कोऑर्डिनेशन नंबर, आई एम आस्किंग दी ऑक्सीडेशन स्टेट। यस वाफिया वेरी गुड करेक्ट। ऑल्सो एक और चीज हम बता दे रहे हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट में ना हमेशा आपको साइन देना रहता है वेदर इट इज प्लस या फिर माइनस, ठीक है। ऑक्सीडेशन स्टेट शुड ऑलवेज हैव प्लस एंड माइनस साइंस, उसको प्लीज ओमिट मत किया कीजिए आप लोग। सारा पार्कर वेरी गुड करेक्ट। जी रजान एंड सामिया, तो सामिया तो हमको लगता है लास्ट क्लास में थी नहीं। ओके यस सर। हाँ यस सर, इतना खुश क्यों हैं आप? हाँ लेक्चर देखना चाहिए ना आपको, खत्म होने वाला है बिल्कुल सब कुछ, अभी भी आपके पास बैकलॉग रहेगा तो कहाँ से कंप्लीट कर पाइएगा आप, कब कीजिएगा कंप्लीट? लेक्चर्स रिकॉर्ड करके रहते हैं आप लोग, क्लास नहीं अटेंड करते हैं फिर उसके बाद। यस रजान नाउ इट इज करेक्ट। रेहान बहुत गलत, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज वेरी रॉन्ग, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज वेरी रॉन्ग। ऑक्सीडेशन स्टेट कोबाल्ट इज एक्स प्लस सिक्स इन टू माइनस वन, फ्लोरिन इज माइनस वन विच विल बी इक्वल टू प्लस थ्री, सॉरी विच विल बी इक्वल टू माइनस थ्री बिकॉज इट हैज थ्री नेगेटिव चार्ज, एंड एक्स विल बी इक्वल टू सिक्स माइनस थ्री विच विल बी इक्वल टू प्लस थ्री, ठीक है। सो ऑक्सीडेशन स्टेट इज प्लस थ्री। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ कोबाल्ट लिखिए क्या होगा, एंड देन यू विल राइट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ कोबाल्ट 3 प्लस। वंस यू आर डन विद इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, थर्ड क्या करते हैं बताइए गाइस, टेल मी व्हाट इज द सी पार्ट, सी में क्या देखते हैं बताइए। ए इज ऑक्सीडेशन स्टेट, बी इज इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, सी इज Yes, guys, tell me, अरे भाई माइक ऑन कीजिए ना आप लोग, बताइए तो नाम क्यों लेना पड़ता है आप लोगों का। रेहान रजान सामिया सारा वाफिया, सी में क्या देखते हैं? पेरिंग और नॉन पेरिंग, बताइए पेरिंग होगा या नहीं होगा? पेरिंग कैसे बता रहे हैं आप बताइए तो जरा। हु आंसर्ड दिस वाफिया? एम्प्टी ऑर्बिटल्स नहीं, एम्प्टी ऑर्बिटल्स का नहीं है ना। पेयरिंग हम कैसे देखते हैं, पेयरिंग का रिलेशन है लिगेंड से, किसके रिलेशन, लिगेंड से। आप यहाँ पे देखिए पेयरिंग के बारे में हमने कहाँ बात की थी, हाई स्पिन एंड लो स्पिन में, बताइए COF6 हाई स्पिन है या लो स्पिन है? टेल मी इट इज हाई स्पिन और लो स्पिन? लो स्पिन है। अरे हाई एच, ये क्या एच नहीं दिख रहा आप लोग को? हाँ हाँ हाई है ना भाई, एच एस लिखा है ना हमने, एल लिखा है क्या? ये एच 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 क्या है ये? स्पिन हाई स्पिन है ना, तो फिर लो स्पिन क्यों, कौन बोल रहा था, मेरे कान ने कुछ गलत सुना क्या? बताइए हाई स्पिन है तो पेयरिंग या नो पेयरिंग? जोर से बोलिए, एक तो पूरा माइक ऑन करके रखिए उस पर आंसर दीजिए। आप लोग पता है किस तरह से बात करते हैं? नो पेयरिंग, नो पेयरिंग, नो
यू ऑल गाइस टॉक लाइक दिस. माइक ठीक से ऑन कीजिए, जवाब दीजिए, बताइए ऑल ऑफ यू, पेयरिंग और नो पेयरिंग? नो पेयरिंग. थक गए आप लोग, का बैच खत्म हो गया, आप लोग को जवाब देने नहीं आ रहा, माइक ऑन करने नहीं आ रहा है ना. पेयरिंग और नो पेयरिंग? नो पेयरिंग. वाई? फ्लोरीन इज, है ना, इस तरह से आप लोग लिखिएगा, एज फ्लोरीन इज एफ नेगेटिव इज वीक फील्ड लिगेंड, देयरफॉर नो पेयरिंग, नो पेयरिंग अकर्स. ठीक है, नो पेयरिंग अकर्स. अब पेयरिंग नहीं होगा अगर, अच्छा कोबाल्ट का क्या है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन लिखा किसी ने? नहीं लिखा. कम से कम इतना अकल होना चाहिए आप लोगों को कि कोबाल्ट 3+ पहले वाले में भी था, तो उसी को छाप देते बस. आई होप इतना कम से कम किया होगा आप लोगों ने, दैट यू रोड फॉर कोबाल्ट इट इज आर्गन 4s2 3d7, एंड यहाँ पे आपने लिखा होगा कम से कम आउटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन फॉर CO3+ इज 4s0 3d6, है ना, कम से कम इतना तो किया. हाँ ठीक है, अब देखिए पेयरिंग तो होगी नहीं, 1 2 3 4 5, ये हो जाएगा 4s. ठीक है, आपके पास है 1 इलेक्ट्रॉन, 2 इलेक्ट्रॉन, 3 इलेक्ट्रॉन, 4 इलेक्ट्रॉन, 5 इलेक्ट्रॉन एंड 6 इलेक्ट्रॉन. अब ये बताइए, ये हो गया आपके पास क्या 3d एंड दिस इज 4s. डी में आप बताइए अब कोऑर्डिनेशन नंबर. टेल मी गाइस, व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर? कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है इसका? COF6-3 नेगेटिव. रजान ने तो पहले ही निकाल लिया था कोऑर्डिनेशन नंबर, है ना रजान? जब ऑक्सीडेशन नंबर निकालने बोला था आपने कोऑर्डिनेशन नंबर दिखा था, राइट? यस सर. बहुत बढ़िया, है ना, ऐसे कंफ्यूज मत होइए, ऑक्सीडेशन नंबर अलग है, कोऑर्डिनेशन नंबर अलग. बाकी लोग बताएं कोऑर्डिनेशन नंबर. रेहान, सामिया, सारा एंड वाफिया, व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर इन दिस केस, इन दिस कॉम्प्लेक्स? COF6-3-. करेक्ट रेहान, वेरी गुड. एंड यू विल ऑल्सो राइट वी नीड डैश एम्प्टी ऑर्बिटल्स, उसमें डैश को फिल करके लिखिए. We need dash empty orbitals, में dash को fill करके लिखिए. 1, कहां से आए हैं आप रेहान? Empty चाहिए, empty. We need कितने? हमारे पास है कितना वो नहीं हम पूछ रहे हैं, कितना चाहिए हमको? हाय उल्टा, मतलब क्या आप लोग ने पिछले एग्जाम से कुछ नहीं सीखा क्या? रेहान, how much we need? सारा करेक्ट, वाफिया करेक्ट, 3, बहुत बढ़िया. हाउ मेनी मोर नहीं कह रहे हैं हमको, कितने चाहिए भाई? ओ माय गॉड, ड्राइंग मत बनाइए प्लीज, नोट्स लिख रहे हैं समझ के लिखिए, है ना, ड्राइंग मत बनाइए आप लोग. यस वाफिया, वेरी गुड, करेक्ट. We need dash empty orbitals. रजान बताइए कितना empty orbital चाहिए? माइक ऑन करके, है ना? रेहान तो मतलब वो छाप रही थी उधर से, ठीक है, वो हमको समझ में आ रहा है. ये we need इतना empty orbitals, ये कहीं पर रहता नहीं है, ठीक है, आपको कहीं नहीं मिलेगा कि इतने empty orbitals चाहिए लिखा हुआ. वो लोग टीचर लोग बस बता देते हैं, बच्चों को याद रखना पड़ता है, हम वो भी निकालन दिखा दे रहे हैं यहाँ पे आप लोग को, है ना. अरे जो coordination number आएगा ना, that is the number of empty orbitals we need. रेहान, turn your mic on. Yes, sir. Why did you answer 1? By mistake. Nahin, by mistake. Why did you answer 3? Yeah, well, how much we need? 3 chahiye hame. Are coordination number 6 hai to kitne chahiye hame? How much do we need, Rehan? 6. To phir 3 kyun likha aapne? तीन तो किसी एंगल से सही नहीं है ना जी सर. अब बताइए हाउ मेनी एम्प्टी ऑर्बिटल्स कैन यू सी वी हैव राइट नाउ, यहां पे देख के बताइएगा, है ना,
How many empty orbitals do we have right now? एक वन है. एंड हाउ मेनी मोर वी नीड? कौन सा है हमारे पास? वी हैव 4s. और कितने चाहिए हमें बताइए? हाउ मेनी मोर डू वी नीड? एक तो है और कितने चाहिए? तीन और चाहिए. अरे भाई छह चाहिए ना, तो एक है तो और कितना चाहिए? पानी पी के आइए, मुंह धो के आइए आप रेहान. हाँ, वी हैव वन एम्प्टी ऑर्बिटल्स, वी नीड सिक्स एम्प्टी ऑर्बिटल्स, सो हाउ मेनी मोर डू वी नीड? हाउ मेनी मोर रेहान? फिर से रेहान, वंस अगेन फिर से ट्राई करें. हाँ रेहान sir, हाँ बस आसान है. ठीक है, ये ना बैगेज मत लेके चलिए. ठीक है, आप ऐसा नहीं कि हर सवाल का मतलब, अगर सेम सवाल है तो सेम जवाब होगा हर कॉम्प्लेक्स के लिए. पिछले बारे में हमने जब पूछा था तो आपको तीन चाहिए था, क्योंकि तीन हमारे पास अवेलेबल था. यहाँ पे एक अवेलेबल है तो पांच चाहिए होगा, है ना? सवाल सेम है, उसके जवाब आपके कॉम्प्लेक्स के अकॉर्डिंग अलग होते जाएंगे. अब यह आपके पास 4s के बाद कौन सा मिलेगा आपको? 4p मिलेगा. एंड उसके बाद कौन सा मिलेगा? d के दो ऑर्बिटल ले लेंगे आप, है ना? 4d भी तो होगा ना हमारे पास, बिकॉज वी आर इन द फोर्थ शेल. इवन दो 4s इज ऑल्सो एम्प्टी, 4p इज ऑल्सो एम्प्टी, 4d इज ऑल्सो एम्प्टी. यहां से 4s से दो एक, 4p के तीन और 4d के दो. सो वी विल गेट sp3d2. d2 आपका कौन सा है? इट इज दी D is from outermost subshell, that is outermost shell, fourth shell. इस वजह से this is outer orbital complex. ये कौन सा है आपका? This is outer orbital complex. Hybridization क्या हो गया? sp3d2 and shape octahedral. ठीक है, प्लीज राइट दिस डाउन. Done everyone? Yes or no? Please tell me. All of you done? Yes, Razan, Samia, Sara, Wafia, Rehan. Done or not done? Done? Yes. Ab bataiye. Koi doubt hai? Any doubt till here? Please tell me. Bataiye kisi bhi step mein, A, B, C, D mein. Koi doubt nahi hai kisi ko? Theek hai? Chaliye. Now please write some questions. हम आपको बता देंगे हाई स्पिन है या लो स्पिन है, आप उसके अकॉर्डिंग क्या कीजिएगा, आप उसके अकॉर्डिंग पेयरिंग या नो पेयरिंग कीजिएगा. ठीक है, ये ध्यान रखिए हमेशा. बताइए हाई स्पिन में बताइए पेयरिंग या नो पेयरिंग. हाई स्पिन में पेयरिंग और नो पेयरिंग, टेल मी. हाई स्पिन में पेयरिंग और नो पेयरिंग? नो पेयरिंग. नो पेयरिंग. लो स्पिन में पेयरिंग या नो पेयरिंग? पेयरिंग. Discuss the bonding. In following. Using valence bond theory. Give the hybridization. And geometry of following. ठीक है, गलती नहीं करना आप लोग को. ठीक है, थोड़ा सा बस फोकस करके कीजिएगा, कोऑर्डिनेशन नंबर, ऑक्सीडेशन स्टेट, ये सारी चीजों में. ठीक है, राइट. ए निकल सी एन फोर
two negatives. ठीक है, इसमें आपके पास पेयरिंग होगा, हम यही बता दे रहे, ठीक है, इसमें आपके पास पेयरिंग होगा. एंड राइट द बी केस, निकल सी एल होल फोर टू नेगेटिव, यहां पे आपके पास नो पेयरिंग. इन दोनों कीजिए, कोऑर्डिनेशन नंबर यहां पे चार है, देख लीजिएगा ध्यान से. ऑक्सीडेशन स्टेट ये आपको पता है, एबीसीडी ऑक्सीडेशन स्टेट, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, पी और नो पी, कोऑर्डिनेशन नंबर. अब उसके बाद आपको कितने एमपी ऑर्बिटल चाहिए वो मिल जाएंगे, ये ध्यान रखिए. अगर आपके पास 4s है तो 4s के आगे वाला मिल जाएगा, ठीक है. चलिए, निकल का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो आपकी नोटबुक में पहले से ही मौजूद है, वहां से देख लीजिएगा. निकल का सक ती वी क्र मन फे को नी कितना हो जाएगा, 6 2 8 28, राइट फॉर ए एंड बी. Once you're WhatsApp, okay? Send your answers on WhatsApp. अच्छा, अच्छा सबका छुट्टी है ना स्कूल, कोई है जो स्कूल जा रहा है अभी? नो ना, सबकी छुट्टी है, ठीक है. सामिया आप स्कूल जा रही है या छुट्टी है? सर छुट्टी है. छुट्टी है ना, ठीक है. अच्छा, ऑल्सो प्लीज सेंड दी आंसर वंस यू आर डन विद दिस फर्स्ट वन, ठीक है. अगर फर्स्ट वाला हो जाए तो फिर प्लीज सेंड कीजिएगा. आई विल गिव यू 10 मिनट्स ए के लिए, ठीक है, बट प्लीज सेंड दी आंसर वंस यू आर डन विद ए, प्लीज सेंड दी आंसर.
Okay, Razan, got your answer. देखिए लिखा तो आपने बहुत साफ साफ है ना, उसके लिए तो आपको ब्राउनी पॉइंट्स मिल जाएंगे. हाँ वेरी गुड. छाप तो नहीं दिया ना कहीं, यहाँ कहीं से आपने? रजान छाप तो नहीं दिया ना कहीं से आपने? सही है सब, है ना. बस एक चीज का हम एडवाइस करेंगे, ऑक्सीडेशन स्टेट में साइन रहना चाहिए, है ना, हमेशा. तो आप प्लस टू कीजिएगा, ऑक्सीडेशन स्टेट इज इक्वल टू प्लस टू. ठीक है, तुमने आंसर ही बता दिया, फाइन. बी इज आल्सो राइट. हाँ वेरी गुड, एकदम. आपको तो आप लोग ऐसे आंसर लिख के आ गए साफ साफ बिल्कुल. एग्जामिनर जो चेक करता है ना वहां पे पेपर, वो तो आपको मतलब अगर इधर उधर कुछ अगर मिस्टेक क्या रहेगा ना, वो छोड़ देगा, भूल भी जाएगा, फुल मार्क्स दे देगा वो आपको. ठीक है, सो इट डज पे. और ये हम एक्सपीरियंस से बता रहे हैं, बिकॉज व्हेन आई वाज स्टार्टिंग दिस फील्ड ऑफ केमिस्ट्री, जब हम बैचलर्स में थे, आई यूज्ड टू चेक पेपर्स एंड सब्जेक्टिव टाइप्स. वहां पे जिस बच्चे का ना बहुत लाइक ईच एंड एवरी आंसर, हम ये नहीं बोले कि ऑर्डर, आप चाहे आप लास्ट क्वेश्चन पहले लिख दे, लास्ट क्वेश्चन बीच में लिखते हैं, इट डजंट मैटर व्हाट इज द ऑर्डर ऑफ द क्वेश्चंस, बट इफ ईच क्वेश्चन इज रिटन वेरी नाइसली, इट इज वेल प्रेजेंटेड, कि टीचर को चेक करने में आसानी हो रही है, देन इधर उधर कुछ मिस्टेक रहता था ना, तो टीचर उसको भूल भी जाता था. मतलब वो जानबूझ के नहीं, वो इतना कंफर्टेबल था कि इसने सही क्या होगा, और वो लाइक यू विल गेट सम एक्स्ट्रा मार्क्स ऑल्सो. तो जो बोलता जाता है ना एक्स्ट्रा मार्क्स फॉर गुड हैंड राइटिंग, इट समटाइम्स हैपेंस. ठीक है, तो रजान आप इसी तरह से आंसर कीजिएगा चीजों को. वाकिया का देखते हैं. ऑक्सीडेशन स्टेट इज करेक्ट, करेक्ट, वेरी गुड. इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन इज करेक्ट. हाँ, पेयरिंग और नो पेयरिंग में भी आपने उसको सही किया है, वेरी गुड, वेरी गुड. डी का प्लेसमेंट थोड़ा गलत, इट्स अ बिट रॉन्ग ना वाफिया, यू हैव रिटन डी एट द एंड, बट डी तो पहले आ रहा है, राइट? यस सर, नो वाफिया? यस सर. यू गॉट, है ना, बस यू जस्ट चेंज दैट, एवरीथिंग एल्स इज करेक्ट. ओके, एवरीथिंग एल्स इज करेक्ट. देखिए तब मिनट, 5 मिनट लगा बस, है ना, सिर्फ 5 मिनट लगा आप लोगों को, और धीरे धीरे प्रैक्टिस कीजिएगा और तो ये स्पीड और बढ़ जाएगी. चलिए, वेटिंग फॉर आंसर्स फ्रॉम रेहान एंड सारा. अच्छा, सानिया चली गई, आधा आधा क्लास करेंगे, फिर वो आएंगे भी नहीं, तो फिर कैसे चलेगा काम. ओके, आप लोग नेक्स्ट नेक्स्ट कीजिए. रजान एंड वाफिया, प्लीज डू द नेक्स्ट वन. रेहान एंड सारा कर रहे हैं आप लोग? सारा हो रहा है आपसे? यस सर, नो हो रहा है. रेहान, व्हाट अबाउट यू, हो रहा है आपसे? यस सर. जी जी, कीजिए फिर आंसर भेजिए, फर्स्ट के लिए ए के लिए भेजिए, ठीक है, उसके बाद बी कीजिएगा, देन द आंसर फॉर दी ए, देन यू विल सेंड फॉर दी. Okay, Sarah has answered. Okay, Sarah, आपने कितने empty orbitals ले लिए, जरा बताइएगा सर, count कीजिए, how many empty orbitals do you have? 4 or 5, sorry. Correct, इसको ठीक कीजिए. और उसके बाद ये भी हम करते हैं ना, ये कहाँ है आपका, वेयर इज दिस पार्ट, ये है क्यों नहीं, उसके बाद हम लिखते हैं ना लाइक दिस, आई टेक 1s 3p एंड देन 2d,
आपके पास अगर इफ यू लाइक जस्ट सी हाउ मेनी ऑर्बिटल्स डू यू नीड एंड देन उस हिसाब से लिखिए या फिर कितना एस है या फिर पी है या फिर डी है जो भी है. आर यू गेटिंग माई पॉइंट सारा पार्कर? यस. है ना, ऐसे ब्लाइंडली मत कीजिए कि पुराने सवाल में जिस तरह से हो रहा था नया सवाल है ये. है ना, सेंड द आंसर वंस अगेन सारा. रिहान, रिहान हाँ यस सर. कितना टाइम क्यों लग रहा है? जी लास्ट कोऑर्डिनेशन नंबर. क्यों कोऑर्डिनेशन नंबर नहीं पता चल रहा आपको? व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन नंबर रिहान? डोंट नो रिहान? नहीं नहीं, अगर नहीं पता चला तो उसकी प्रोसेस है ना. हाँ चार है. कैसे पता लगा चार है? व्हाट इज द लिगेंड? सीएम. मोनोडेंटेट, बाइडेंटेट या पॉलीडेंटेट? है ना, तो ये आपको ये कंफर्म रहना चाहिए. ठीक है, दिस इज द नॉलेज दैट यू शुड हैव. ठीक है, कोऑर्डिनेशन नंबर हर कॉम्प्लेक्स का देख के नहीं पता चलता है, बट यू शुड नो द डेंटिसिटी ऑफ द लिगेंड. Whether CN is mono, bi or poly. CN is monodentate. और कितने CN है? चार. तो 4 into mono मतलब 1. 4 into 1 will be equal to 4. ठीक है? चलिए प्लीज कीजिए आगे. Very good Razan. बहुत ही अच्छा. Very nice. Yes, Vafia, very good. Correct. Sara. आप अपडेट करके आंसर भेजिए ना. ए का फिर से भेजिए, क्या होगा? करेक्ट करके तुरंत भेजिए, इतना टाइम क्यों लग रहा है आप लोगों को? सारा भेज दिया आपने? सारा भेजा आपने या नहीं भेजा? No, I didn't send. तो भेजिए ना. आपको समझ में आया क्या होगा, आंसर कैसे चेंज होगा? नहीं आया? Rehan, send me whatever you have done. Rehan, send me whatever you have done till now. Yes, sir. जल्दी भेजिए. इतना टाइम नहीं लगता है. ठीक है, बच्चों का दो सवाल हो गए हैं यहाँ पे. वाफिया रजान आपको और लिख लीजिए. इन H2O देयर विल बी नो पेयरिंग. CN में pairing होगा. रिहान आपका आंसर अभी तक नहीं आया. प्लीज सेंड मी व्हाटएवर यू हैव डन टिल नाउ. सारा प्लीज सेंड मी द अपडेटेड आंसर. सारा यू अंडरस्टूड योर मिस्टेक यस और नो टेल मी. आई एम कंफ्यूज्ड. क्या कंफ्यूजन है बताइए? पहले बताइए आपके पास हाउ मेनी एम्प्टी ऑर्बिटल्स डू यू नीड? 4. सबसे पहला एम्प्टी ऑर्बिटल कहां पे आपको दिख रहा है बताइए? 3D. डी में कितना ऑर्बिटल दिख रहा है आपको? एक ऑर्बिटल दिख रहा है डी का, एम्प्टी है. हाँ, उसके बाद 4s. 4s का एक दिख रहा है आपको, वेरी गुड. ये 3D का है, ये 4s का है, और कितने चाहिए? How many more do you need? 2.
इतना ही चाहिए आपको? यस। क्या होगा ये डी एस एंड डी टू हाइब्रिडाइजेशन बताइए क्या हो गया ये? सॉरी बीएसपी टू है ना हाइब्रिडाइजेशन। व्हाट विल बी द शेप? स्क्वायर। स्क्वायर प्लेनर। प्लेनर। बस क्या कंफ्यूजन है? किसने बताया आपको? आपने खुद ना बताया। यू अंडरस्टूड व्हाट आर द क्वेश्चंस? हम सवाल पूछते हैं आप लोगों से। आप सही जवाब, आप सही जवाब किसने दिया? आपने दिया सारा। ठीक है, प्लीज आप लोग खुद से ही सवाल कीजिए। व्हाट एवर क्वेश्चन आई एम आस्किंग, रिमेंबर द क्वेश्चन। वो सवाल जो है ना दैट विल बी सेम, देयर आंसर विल डिफर फ्रॉम क्वेश्चन टू क्वेश्चन। ठीक है, ये तो जबरदस्ती है ना रेहान। 3D में तो आपने चार ही इलेक्ट्रॉन भरे हैं। रेहान टर्न योर माइक ऑन। लास्ट पार्ट समझ में आ गया फिर से करना। सॉरी आई विल सेंड द करेक्ट टाइप। आंसर बता दिया हमने, क्या बोल रहे हैं आप? सॉरी सर आई एम करेक्टिंग। करेक्टिंग? अरे करेक्टिंग छोड़िए, आपने चार क्यों दिया? वहां तो आठ इलेक्ट्रॉन थे ना रेहान, है ना? कीप इट सिंपल। ओके, एट है तो आठ इलेक्ट्रॉन डालिए। डू फॉर द बी वन सारा। ठीक है, सेंड द आंसर ऑन व्हाट्सएप।
Okay. Azan, I am looking at your answer. Can you please turn your mic on? Yes, sir. See your S, it looks like 8. है ना? Fe3 plus में देखिए. Yes, sir. Yes, sir. थोड़ा ध्यान रखिए, ठीक है ना? अगेन मतलब मार्क्स आप नहीं कटते हैं उससे, लेकिन वही हम जो बोलते हैं एग्जामिनर की पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग आंसर लिखा करें, कि एग्जामिनर को चेक करने में उससे, ठीक है? जस्ट टेक केयर ऑफ दैट समटाइम्स, अदरवाइज द आंसर इज करेक्ट. वेरी गुड. वाफिया, वेरी गुड, करेक्ट करेक्ट वाफिया. सादा सब कुछ सही है आपका NiCl4 में. इसके बारे में देखे ना, कैन यू सी व्हाट यू हैव रिटन हियर? पेयरिंग एंड नो पेयरिंग में क्या लिखा आपने? करेक्ट कर लीजिए उसको, ठीक है? अदरवाइज एवरीथिंग इज करेक्ट. वेरी गुड. नाउ यू अंडरस्टूड एवरीथिंग सारा? यस. ठीक है, प्लीज ट्राई द C1 H2O वाला ट्राई कीजिए. Okay, Vafia, your D answer is? Very good. Correct. D is also correct, Vafia. Okay. So, Vafia, I hope you have completely understood the assignment. Or Rehan is the B1. Aap answer bhejiye na, Rehan. Send the answer, Rehan. Okay, Vafia, if you want, you can leave the class. That's it for today. Valence bond theory. And Razan, let me look at your answer. Thank you, sir.
Thank you. Bye bye. Take care. Razan, yes, very good. Your answer is also correct. One second. Razan. इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एफई का थोड़ा आपने गलत लिख दिया है. हाइब्रिडाइजेशन वगैरह सही आ गया आपका, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखिए एफई का. यस रजान, दिखा आपको? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ आयरन, दैट इज नॉट राइट. CL वाले में भी वैसा ही था क्या? जस्ट अ सेकंड. H2O में नहीं, H2O में ठीक लिखा है आपने, CN में आपने गलत लिखा. H2O में भी सही नहीं है. अच्छा सॉरी, हम सॉरी बात तो देखना था. हाँ, H2O वाले में भी सही नहीं है आपका. इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सही नहीं है, लेकिन उससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है ज्यादा, ठीक है ना? Razan, please correct the electronic configuration. Okay. Rehan, आप answer भेजिए, ठीक है? Please send the answer. And Sara, I hope you are trying the C part ko try karke and tell, send the answer to me on WhatsApp. Razan, by the way, you can leave, okay? आप just उसको correct कर लीजिए electronic configuration and then you can leave, okay, Razan? Thank you. Okay, bye bye, take care. Rehan, send you, इतना time क्यों लगता? कहाँ लिखते हैं आप answer भाई? हाँ, Rehan? Why is the answer not in my WhatsApp? You have sent it? Yes. Just now I received. इतना कम लिखते इतना टाइम लगता है आपको? अरे यार, 8 इलेक्ट्रॉन है ना, तो 8 इलेक्ट्रॉन कौन? रेहान, टेल मी वन थिंग, फिलिंग ऑफ ऑर्बिटल लाइक दिस, इज दिस यू आर डूइंग दिस फॉर द फर्स्ट टाइम? आपने इस तरह से कभी इलेक्ट्रॉन को भरे नहीं है ऑर्बिटल में? नो, आई एम डूइंग दिस पार्ट. सॉरी, यू हैव नॉट फिल्ड लाइक दिस. Rehan, can you please keep your mic on? Yes, Rehan, you have not filled it like this? Pahle kabhi? Ye part mein main weak hu. Thoda weak hai, theek hai. Koi baat nahi. Bataiye na, fir hum bata denge aapko, samjha denge. Theek hai. Actually, this is from like 11th standard, hai na? Toh obvious se hai ki agar aapne nahi theek se padha hoga toh nahi aa raha hoga. Okay, no problem in that. Theek hai, abhi aaram se suniye. And then you will understand. What is this subshell? You have, dekhiye. You have S subshell, P subshell, D subshell, and F subshell. ठीक है? S has how many orbital? Tell me.
एस में कितने ऑर्बिटल होते हैं? दीज आर सब शेल्स. एस में कितने ऑर्बिटल होते हैं? टू. नहीं, एस में होते हैं वन ऑर्बिटल. ठीक है, ऐसे इसको रिप्रेजेंट करते हैं. एंड इट कैन होल्ड टू इलेक्ट्रॉन्स. मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने आ सकते हैं इसमें? दो आ सकते हैं. अच्छा अब बताइए हाउ मेनी ऑर्बिटल्स इन पी. पी में कितने होते हैं रेहान? दो होते हैं. नहीं, तीन होते हैं. ठीक है, हाउ मेनी ऑर्बिटल्स इन पी? टेल मी. थ्री. डी में होते हैं कितने? पांच. ओके, गॉट इट रेहान? यस सर. और एफ में कितना होगा बताइए जरा? वन थ्री फाइव एंड देन कितना होगा? सेवन. वेरी गुड. ठीक है, इसमें कितना होगा? सेवन. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन. ओके, अच्छा वन ऑर्बिटल कैन हैव टू इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, जब आपके पास देखिए अगर आपको पेयरिंग करके भरना, फॉर एग्जांपल हम ये बता रहे हैं आपके पास मेनली डी सबशेल में होता है, तो डी के लिए हम बता रहे हैं वन टू थ्री फोर एंड फाइव. आई हैव टू फिल फाइव इलेक्ट्रॉन्स. हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स डू आई नीड टू फिल? टेल मी. फाइव इलेक्ट्रॉन्स. I will give you a case where pairing happens and then I will give you a case where pairing does not happen. So here we are going to do pairing. अच्छा यहाँ पे वेल करते हैं no pairing. Generally ऐसे ही fill किया जाता है. No pairing में one electron, two electron, three electron, four electron and five electron. And when you are doing pairing, one, two, three, four and five. बात समझ में आ गई रेहान? Yes or no? Tell me. Yes sir. अब एक बात बताइए. One, two, three, four, five. आपके पास क्या था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन? 4s 0 3d 8. पेयरिंग या नो पेयरिंग यहाँ पे है? टेल मी सीएल में क्या है? नो पेयरिंग है ना? नो पेयरिंग. टेल मी कैसे भरे? वन में कितना इलेक्ट्रॉन? एक इलेक्ट्रॉन या दो इलेक्ट्रॉन फर्स्ट में? एक. एक फिर सब में एक भर दिया हमने. कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स आर फिल्ड? टेल मी. कितने भरने हैं? आठ भरने हैं, राइट? अब पांच भर गए तो सिक्स्थ कहाँ जाएगा? फिर से वन में. सिक्स्थ, सेवेंथ, एट. गॉट इट? बात आ गई समझ में रेहान आपको? यस सर. ठीक है, अब आप देखिए, आप उस सवाल को छोड़ दीजिए. आपके पास एक होमवर्क है. डी वन डी टू डी थ्री डी फोर डी फाइव डी सिक्स डी सेवन डी एट डी नाइन डी टेन. ठीक है ना, आप सबके लिए क्या कीजिएगा? डी वन के लिए बनाइएगा एक पेयरिंग, पहले बनेगा नो पेयरिंग, उसके बाद यू विल राइट इट लाइक दिस. नो पेयरिंग डी वन, ऐसे लिखा आपने D1, no pairing, one electron, pairing, one electron, है ना? एक इलेक्ट्रॉन में तो कोई यही बात नहीं, पेयरिंग होगी या फिर नहीं पेयरिंग होगी, राइट? दोनों में यू विल हैव वन वन इलेक्ट्रॉन. D2 के लिए फिर से लिखेगा नो पेयरिंग एंड पेयरिंग, यू विल मेक फॉर नो पेयरिंग एंड देन यू विल मेक फॉर पेयरिंग. ठीक है, got it? Yes. ठीक है, आप ये हमको भेजिए. ओके, आप इसको ये करके पहले भेजिए, एक बार प्रैक्टिस हो जाएगा. ये सारी चीजें अगर आपने 11th में करा तो नहीं कर सकते ना, 5-10 मिनट लगेगा, लेकिन प्रैक्टिस हो जाएगी, उसके बाद फिर आप ये सारे सवाल अटेम्प्ट कीजिए. ओके, प्लीज राइट दिस क्वेश्चंस नाउ. ये तो B तक लिखा होगा आपने, C और D को भी लिखिए. सारा सारा yes. आप फिर से बताइए तो सही है हाइब्रिडाइजेशन आपका या गलत है?
देखिए पहले कौन से ऑर्बिटल्स आ रहे हैं, उसके बाद कौन से ऑर्बिटल्स आ रहे हैं, उसके हिसाब से बताइए। सही है हाइब्रिडाइजेशन आपका? नहीं। क्यों नहीं है सही? आपने ये नहीं बनाया, बनाया आपने लास्ट टाइम भी यही गलती की थी ना आपने। ठीक है प्लीज करेक्ट कीजिए इसको, वहां पे सिर्फ करेक्ट करने से नहीं होगा, उस वहां पे काटिए आप। ठीक है क्रॉस इट लाइक दिस एंड देन यू अगेन मेक 4s सबको इस तरह से आप असेंबल कीजिए एंड देन यू राइट डी एस पी टू या फिर एस पी थ्री या फिर एस पी थ्री। ठीक है okay. Otherwise it is correct. Okay. Also send the answer for this D1 Sara karke. Okay, I'm ending the class right now, but please send the answers. Rehan, I have told you to do D1 to D10 pairing and no pairing, all the cases, and then you attempt the B, C, D once again. Got it, Rehan? Yes, sir. ठीक है थोड़ा टाइम दे दीजिए, हो जाएगा वायरस बॉन्ड थ्योरी। इसमें से हम आपको बोल रहे हैं आएगा ही आएगा सब। Okay. एक सवाल आपका 3 मार्क्स का या 5 मार्क्स वाले में भी 3 मार्क्स से कम से कम एक सवाल से जरूर आएगा। ठीक है इसको कर लीजिए, आधा घंटा और लग जाएगा आपको, थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा लेकिन एक सवाल जरूर से आएगा। ठीक है और इसमें आपकी कोऑर्डिनेशन नंबर की प्रैक्टिस हो रही है, ऑक्सीडेशन स्टेट की प्रैक्टिस हो रही है, दैट विल बी यूज्ड इन आईयूपैक नॉमेनक्लेचर। ठीक है प्लीज स्पेंड सम टाइम, सेंड मी द आंसर्स ओके रेहान एंड सारा, एंड देन आई विल लेट यू नो ऑन व्हाट्सएप व्हेदर इज इट राइट और नॉट, और अगर कहीं पर मिस्टेक होगा तो हम आपको वॉइस नोट में एक्सप्लेन कर देंगे। ओके चलिए थैंक यू गाइज, थैंक यू वेरी मच, बाय बाय। ओके एक चीज लिसन वन थिंग, वी विल आल्सो हैव अ क्लास ऑन वेडनेसडे 9:30 AM, प्लीज नोट दिस डाउन KSA इंडियन टाइम 12 noon, प्लीज राइट दिस डाउन। रजान और माफिया को हम बस बता दे रहे हैं। So this class will be on biomolecules, okay?